देखो भाई कति खुश होकर खाने लाग रहे हैं। देख लो भाई ये नज़ारा देखने को मिलता है यहाँ, इसीलिए सुकून मिलता है यहाँ आके। किसी एक जीव का भी अगर हम पेट भर सका तो आत्मा ने शांति सी मिले है। देखो के नज़ारा है इनका, कितने प्यारे लग गए। मेरी सोनी गोद पड़ी ओ बाबा, मेरी सोनी गोद पड़ी ओ बाबा, मत जोड़ी करे खड़ी ओ बाबा। डरा दे भाई मन तो